Good morning, students. Students, in previous module, we have studied about acid and base. Acid are sour in taste and are of two types, mineral and organic acid. Base does not have a sour taste. It has a bitter taste. हमने उसमें types of acids and base के बारे में study किया था. आज हम देखेंगे neutral substance. The substances that are neither acidic nor basic in nature are called neutral substance. जिस substance acid भी नहीं है, base भी नहीं है, उसका taste sour भी नहीं है, bitter भी नहीं है, तो वो count किया जाता है neutral substance. Pure water और distilled water, आप जो पानी पीते हो, and distilled water, glucose, urea, sugar, salt as some example of neutral substance. यहाँ पे आपको कुछ neutral substance के example याद रखने हैं. उसमें आपको पढ़ना है इंडिकेटर के बारे में. चलो, अगर लेमन है तो मुझे पता है कि वो सॉल्ट टेस्ट है, एसिड में आता है. अगर कर्ड है तो वो भी मुझे पता है कि वो एसिड में आता है. बट कोई अननोन सब्सटेंस है तो सारा सब्सटेंस तो हम टंग से चेक तो नहीं कर सकते हैं कि वो सॉर है या बिटर है. तो उसके लिए क्या किया जाता है, लेट स्टडी. वी नो दैट एसिड आर सॉर वाइल बेस आर बिटर इन टेस्ट, बट we cannot test all substance to find whether they are acidic or basic in nature. Lekin hum sare substance ko check nahi kar sakte hain ki wo sour hai ya bitter hai. It is because some substance may be harmful to us. Agar aap koi jo acid hai, jo concentrated acid hai, wo agar tongue mein rakh ke check karoge to wo hamare liye harmful hoga. Now question arises, how do we find the way, next way to find substance are acid or base? Nature of any substance without testing it. कौन सा ऐसा रास्ता है जिससे हम टेस्ट करे बिना पता चल सकता है कि वो एसिड है या बेस है. To find the nature of substance, we use indicator. अगर हमें सब्सटेंस का नेचर फाइंड करना है कि वो एसिड है या बेस है, तो उसके लिए इंडिकेटर का यूज किया जाता है. Indicator are special substance that give a different color in acid or basic medium. इंडिकेटर एक ऐसा सब्सटेंस है जो जिसको एसिड या बेसिक मीडियम में हम डालते हैं तो वो डिफरेंट कलर चेंज करके देता है, जिसे हमें पता चल जाता है कि यह सब्सटेंस एसिड है या बेस है. कैसे, हम अभी देखते हैं. दस दे आर यूज टू टेस्ट वेदर सब्सटेंस और एसिड या बेसिक इन नेचर. इंडिकेटर किसके लिए यूज किया जाता है कि कौन सा सब्सटेंस, आपको जो सब्सटेंस दिया है वो एसिड नेचर है या उसका बेस है. This indicator are called acid-base indicator. इस इंडिकेटर को acid-base indicator भी बोला जाएगा. How do indicator work? इंडिकेटर work कैसे करेगा? When indicator are added to a solution containing acidic or a basic substance, they change their color. इंडिकेटर को जब आप acid या basic solution में डालोगे तो वो solution का color change करके देगा. Turmeric litmus, China rose petal, red cabbage juice are some natural occurring indicator. Indicator natural and human made होता है. तो natural में turmeric litmus, turmeric है, litmus paper है, China rose petal है, red cabbage juice है, वो as a indicator की तरह work करेगा. Phenolphthalein and methyl orange are some example of human made indicator. और human made indicator का आपको यहाँ पे example दिया है phenolphthalein and methyl orange. Litmus as an indicator. The most commonly used natural indicator is a litmus. जो natural indicator का ज़्यादा use किया जाता है वो है litmus. और वो किस में से extract किया जाता है? Lichen में से. और lichen is a symbiotic relationship. Is a mixture of algae and fungus. जो आपने first chapter में study किया है. The solution of litmus is litmus in distilled water is a पर्पल इन कलर. सॉल्यूशन ऑप्टेन करते हैं, डाई एक्सट्रैक्ट करते हैं लाइकेन में से और उसको डिस्टिल वाटर के साथ मिक्स करते हैं, तो वो जो कलर बनेगा वो है पर्पल कलर का. दिस सॉल्यूशन इज अ न्यूट्रल लिटमस सॉल्यूशन. और वो सॉल्यूशन है वो न्यूट्रल लिटमस सॉल्यूशन है, वो एसिड भी नहीं है, बेस भी नहीं है, तो उसको न्यूट्रल लिटमस सॉल्यूशन बोला जाएगा. अभी ये वर्क कैसे करेगा, चलो हम देखते हैं. ए When neutral litmus solution is added to an acidic solution, it turns red. When added to basic solution, it turns blue.
जब न्यूट्रल लिटमस सॉल्यूशन, ये जो पर्पलिश कलर का होता है, उसको जब आप एसिडिक सॉल्यूशन में डालोगे तो वो रेड कलर चेंज करके देगा, और जब आप उसको बेसिक सॉल्यूशन में डालोगे तो वो ब्लू कलर चेंज करके देता है, जिससे पता चल जाता है कि कोई भी सब्सटेंस, जो अननोन सब्सटेंस आपको दिया गया है, तो अगर उसमें आप लिटमस इंडिकेटर डालोगे या न्यूट्रल लिटमस सॉल्यूशन डालोगे तो वो सब्सटेंस का कलर रेड हो जाएगा, इट मीन्स कि वो एसिडिक है। अगर ब्लू हो जाएगा तो इट मीन्स कि वो बेस है। वेन न्यूट्रल लिटमस सॉल्यूशन इज एडेड टू अ न्यूट्रल सॉल्यूशन, इट डज नॉट चेंज इट्स कलर। अगर न्यूट्रल लिटमस सॉल्यूशन को आप पानी में डालोगे तो पानी तो क्या है, न्यूट्रल सॉल्यूशन, शुगर में डालोगे तो वो भी न्यूट्रल है, तो उसमें कोई भी कलर चेंज नहीं होगा। लिटमस सॉल्यूशन इज अवेलेबल इन लेबोरेटरी इन फॉर्म ऑफ रेड लिटमस सॉल्यूशन एंड ब्लू लिटमस सॉल्यूशन। लिटमस सॉल्यूशन है वो लेबोरेटरी में अवेलेबल होता है साइंस की या केमिस्ट्री की लेबोरेटरी में, जो रेड लिटमस सॉल्यूशन एंड ब्लू लिटमस सॉल्यूशन से जाना जाता है। वो एक बॉटल ही होती है जिसमें रेड लिटमस सॉल्यूशन एंड ब्लू लिटमस सॉल्यूशन होता है। टू मेक अ ब्लू लिटमस सॉल्यूशन, अ फ्यू ड्रॉप्स ऑफ बेस आर एडेड टू अ न्यूट्रल लिटमस सॉल्यूशन। अगर आपको ब्लू लिटमस सॉल्यूशन बनाना है तो उसमें आपको क्या करना है कि न्यूट्रल लिटमस सॉल्यूशन है उसमें आपको कुछ ड्रॉप्स बेस के डाल देने हैं, तो वो बन जाएगा ब्लू लिटमस सॉल्यूशन। और अगर रेड बनाना है तो उसमें एसिड के कुछ ड्रॉप डाल देने हैं, तो बन जाएगा एसिड लिटमस सॉल्यूशन, यानी कि रेड लिटमस सॉल्यूशन। तो ये जो न्यूट्रल लिटमस सॉल्यूशन है उसमें कुछ ड्रॉप्स रेड एसिड के डालोगे तो रेड लिटमस सॉल्यूशन बन जाएगा, और बेस का डालोगे तो ब्लू लिटमस सॉल्यूशन बन जाएगा। तो ये लेबोरेटरी में अवेलेबल होता है। लेकिन अभी नाउ डेज सबसे ज़्यादा यूज़ किया जाता है लिटमस पेपर का। लिटमस इज ऑल्सो अवेलेबल इन फॉर्म ऑफ थिन पेपर स्ट्रिप, ब्लू लिटमस पेपर एंड रेड लिटमस पेपर, ये कहीं पे भी आपको स्टेशनरी में मिल जाएगी। ब्लू लिटमस पेपर एंड रेड लिटमस पेपर, ब्लू लिटमस पेपर फॉर बेस एंड रेड लिटमस पेपर फॉर एसिड। देखो अभी एसिड टर्न ब्लू लिटमस रेड एंड बेस टर्न रेड लिटमस ब्लू। आपको क्या यहाँ पे दिया है, ये एसिडिक सॉल्यूशन है, सॉल्यूशन एसिड है, तो अगर उसमें आप एसिड वाले यानी कि रेड स्ट्रिप डालोगे तो रेड स्ट्रिप किसके लिए है, एसिडिक मीडियम को चेक करने के लिए। तो रेड वाली डालोगे तो उसमें कुछ चेंजेस होगा एसिड में, नहीं होगा। बट आप ब्लू वाली डालोगे तो ब्लू वाली लिटमस स्ट्रिप किस कौन से कलर में चेंज हो जाएगी, रेड कलर की, और ये बेस है। तो अगर बेस में अगर आप ब्लू वाले स्ट्रिप डालोगे तो कुछ भी चेंजेस होगा, नहीं होगा। बट अगर आप रेड लिटमस स्ट्रिप डालोगे तो वो रेड कलर की किस में चेंज हो जाएगी, ब्लू कलर में। नेक्स्ट एक्टिविटी 1, टू डिटरमाइन द नेचर ऑफ गिवन सॉल्यूशन, एसिडिक, बेसिक और न्यूट्रल यूजिंग अ लिटमस पेपर। आपको इतने सारे सॉल्यूशंस दिए हैं, सब्सटेंस दिए हैं, आपको चेक करना है कि वो एसिड है, बेसिक या न्यूट्रल है। मेथड, पुट अ ड्रॉप ऑफ लेमन जूस ऑन अ स्ट्रिप ऑफ ब्लू लिटमस पेपर एंड रेड लिटमस पेपर विद द हेल्प ऑफ ड्रॉपर, परफॉर्म सेम एक्टिविटी गिवन सॉल्यूशन एंड रिकॉर्ड योर ऑब्जर्वेशन। आपको क्या करना है, लिटमस स्ट्रिप के ऊपर रेड एंड ब्लू के ऊपर सारे सॉल्यूशन के ड्रॉप डालते जाने हैं, और यहाँ पे आपको नोट कर दे जाना है। तो लेमन जूस रेड ब्लू लिटमस पेपर एंड आपको क्या कंक्लूजन मिला, तो जो लेमन जूस है वो है एसिड, तो उसमें चेंज होगा रेड में, नहीं होगा। बट ब्लू वाले किस में चेंज हो जाएगी, रेड में, क्योंकि ब्लू वाले कौन सी होती है, बेस। तो बेस वाले स्ट्रिप को एसिड में डालोगे तो वो कौन से कलर में चेंज हो जाएगी, रेड कलर में। एरेटेड ड्रिंक एसिडिक में होगा, नहीं होगा। बट यहाँ पे ब्लू वाले लिटमस स्ट्रिप किस में चेंज हो जाएगी, रेड कलर में, इट मीन्स कि वो कौन सा सॉल्यूशन है, एसिडिक। कॉमन सॉल्ट सॉल्यूशन, रेड में कुछ इफेक्ट नहीं हो रहा है, यहाँ पे ब्लू में भी कुछ इफेक्ट नहीं हो रहा है, इट मीन्स कि वो एसिड भी नहीं है, बेस भी नहीं है, तो वो कौन सा सॉल्यूशन है, न्यूट्रल। शुगर, रेड में भी इफेक्ट नहीं हो रहा है, ब्लू में भी नहीं हो रहा है, इट मीन्स कि वो कौन सा सॉल्यूशन है, न्यूट्रल। नेक्स्ट वॉशिंग सोडा, वॉशिंग सोडा इसमें क्या करोगे, वॉशिंग सोडा सॉल्यूशन में आप रेड लिटमस स्ट्रिप डालोगे तो वो ब्लू कलर की हो जाएगी, बट ब्लू में कुछ चेंजेस नहीं होगा, इट मीन्स कि वो कौन सा सॉल्यूशन है, बेसिक सॉल्यूशन। लाइम वाटर, रेड वाली ब्लू में चेंज हो जाती है, इट मीन्स कि वो बेसिक सॉल्यूशन है, रेड वाली ब्लू में कुछ इफेक्ट नहीं होगा। शैम्पू सॉल्यूशन, रेड में कुछ इफेक्ट नहीं हो रहा है, ब्लू वाली रेड में चेंज हो रही है, इट मीन्स कि वो कौन सा होता है, एसिडिक सॉल्यूशन। बेकिंग सोडा, सोडा से पता चल जाएगा आपको, रेड वाले ब्लू में चेंज हो जाती है, ब्लू वाला रेड में नहीं होता है, इट मीन्स कि वो कौन सा है, बेसिक सॉल्यूशन। हाइड्रोक्लोरिक एसिड,
पीछे आपको एसिड दिया है, इट मींस कि रेड में कुछ इफेक्ट नहीं होगा, ब्लू वाले रेड में चेंज हो जाएगा, इट मींस कि दैट इज इन एसिडिक सॉल्यूशन, नाइट्रिक एसिड सॉल्यूशन। यहाँ पर एसिड पीछे लिखा है तो रेड में कुछ इफेक्ट नहीं होगा, ब्लू वाले रेड में चेंज हो जाएगी, दिस सब्सटेंस इज नोन एज एसिडिक सॉल्यूशन। तो यहाँ पे आपको बेसिकली ये याद रखना है कि एसिडिक सब्सटेंस ब्लू लिटमस को रेड करती है, बेसिक सब्सटेंस रेड को रेड लिटमस स्ट्रिप को ब्लू करती है, चेंज करके देती है। नेक्स्ट वन, सेकेंड नेचुरल इंडिकेटर दैट इज टर्मरिक एज एन इंडिकेटर। टर्मरिक इज अ नेचुरल इंडिकेटर ऑब्टेन फ्रॉम अ टर्मरिक प्लांट। टर्मरिक एक नेचुरल इंडिकेटर है जो टर्मरिक प्लांट में टर्मरिक में से बनाया जाता है। इट इज़ यूज एज अ एंटी इंडिकेटर इन द फॉर्म ऑफ टर्मरिक पेपर। और अगर आपको एज ए इंडिकेटर यूज़ करना है तो आपको टर्मरिक पेपर बनाना पड़ेगा, टर्मरिक स्ट्रिप बनानी पड़ेगी। वी कैन प्रिपेयर टर्मरिक पेपर इज फॉलो। हम टर्मरिक पेपर कैसे बना सकते हैं? टेक अ टेबल स्पून ऑफ टर्मरिक पाउडर। आपको 1 टेबल स्पून टर्मरिक पाउडर लेना है। एड अ लिटल अमाउंट ऑफ अल्कोहल एंड मेक अ पेस्ट। उसमें लिटल अमाउंट ऑफ अल्कोहल डालना है एंड एक थिन पेस्ट, अ थिक पेस्ट बनानी है। स्प्रेड अ टर्मरिक पेस्ट ऑन अ ब्लॉटिंग पेपर और फिल्टर पेपर। ब्लॉटिंग या फिल्टर पेपर स्टेशनरी में अवेलेबल होता है तो आपको ब्लॉटिंग या फिल्टर पेपर की स्ट्रिप कट कर देनी है और उसके ऊपर टर्मरिक पेस्ट स्प्रेड करनी है एंड लेट इट ड्राई। उसको फिर ड्राई होने देना है। देखो आपको यहाँ पे दिखाया है। नेक्स्ट वन, येलो पेपर दस ऑप्टेन इज द टर्मरिक पेपर। फिर ये जो येलो पेपर ऑप्टेन होगा वो कौन सा पेपर बन जाएगा? टर्मरिक पेपर। कट थिन स्ट्रिप ऑफ टर्मरिक पेपर। आप ऐसा भी कर सकते हो, स्ट्रिप लेके पहले से स्ट्रिप कट कर दो या पूरा पेपर में टर्मरिक पेस्ट स्प्रेड कर दो और फिर आप कट कर सकते हो स्ट्रिप। यू कैन यूज थिन स्ट्रिप ऑफ टर्मरिक पेपर एज एन इंडिकेटर बेस्ड ऑन येलो टर्मरिक पेपर रेड। टर्मरिक है तो वो क्या है? एसिड है। तो अगर टर्मरिक पेपर को एसिड सॉल्यूशन में डालोगे तो कुछ इफेक्ट होगा? नहीं होगा। बट बेसिक सॉल्यूशन में डालोगे तो येलो टर्मरिक पेपर किस में चेंज हो जाती है? रेड में। एसिड एंड न्यूट्रल सब्सटेंस लाइक शुगर सॉल्यूशन शो नो इफेक्ट ऑन टर्मरिक पेपर। एसिड एंड न्यूट्रल सब्सटेंस में टर्मरिक पेपर में कुछ भी चेंजेस नहीं होगा कलर में, ठीक है? सो येलो टर्मरिक पेपर इज एन इंडिकेटर टू आइडेंटिफाई बेसिक सॉल्यूशन। येलो टर्मरिक पेपर का यूज एज अ इंडिकेटर किसके लिए किया जाता है? हमें बेसिक सॉल्यूशन है कि नहीं वो आइडेंटिफाई करने के लिए। एक्टिविटी टू, यहाँ पे एक्टिविटी वन में किया है सेम वैसे ही आपको चेक करना है। तो यहाँ पे आपको सॉल्यूशन दिए हैं और टर्मरिक पेपर लेना है और टर्मरिक पेपर के ऊपर ड्रॉप्स डालते जाने हैं और फिर कंक्लूजन लिखना है। सॉप सॉल्यूशन, आप सॉप सॉल्यूशन यानी कि सॉप है उसमें पानी डाल के एक सॉल्यूशन बनाते हैं। सॉप सॉल्यूशन येलो चेंज रेड, इट मींस कि वो कौन सा है? बेसिक। एरेटेड ड्रिंक, कुछ भी इफेक्ट नहीं हो रहा है तो वो एसिड या न्यूट्रल हो सकता है। शैम्पू सॉल्यूशन, इफेक्ट नहीं हो रहा है तो वो एसिड या न्यूट्रल हो सकता है। नेक्स्ट वन, डायल्यूटेड हाइड्रोक्लोरिक एसिड नहीं चेंज हो रहा है तो वो एसिड या न्यूट्रल हो सकता है। डायल्यूट नाइट्रिक एसिड, ऑब्वियसली एसिड है तो टर्मरिक पेपर डालोगे तो कुछ चेंज होगा? कुछ भी चेंजेस नहीं होगा तो वो एसिड या न्यूट्रल सॉल्यूशन होगा। वॉशिंग सोडा, ये जो येलो टर्मरिक पेपर है वो किस में चेंज हो रही है? रेड में। इट मींस कि वो कौन सा सॉल्यूशन है? बेसिक सॉल्यूशन। एसिड या न्यूट्रल में कुछ भी टर्मरिक पेपर का इफेक्ट नहीं होता है बट बेसिक सॉल्यूशन में टर्मरिक पेपर कौन से कलर में चेंज हो जाता है? रेड में। थर्ड, चाइना रोज एज अ इंडिकेटर, वो हम नेक्स्ट मॉड्यूल में देखेंगे।